स्नीजिंग ऑक्यूपेशन एमेलियोरेट। इस रूब्रिक का मतलब है कि जब व्यक्ति किसी कार्य में ऑक्यूपाइड रहता है तो उसे छींकें नहीं आती हैं। इसी तरह का एक पेशेंट जो सर्जरी का कार्य करते हैं मेरे पास आए और उन्होंने मुझे बताया कि मुझे केवल छींकें तब नहीं आती जब मैं अपनी सर्जरी का कार्य कर रहा होता हूँ, जब मैं डॉक्टर को असिस्ट कर रहा होता हूँ तो मुझे छींकें नहीं आती। जब मैं किसी कार्य में व्यस्त हो जाता हूँ तो छींकें नहीं आती, अन्यथा हर समय मुझे छींकें आती हैं। और मैं यहाँ देहरादून पहले दिल्ली रहता था, वहाँ से यहाँ आया हूँ और दिल्ली से ही मुझे ये परेशानी है। तो पहले मैंने इसको दवाइयाँ कुछ और दी थी जो छींकों पे मुझे बहुत उम्मीद थी कि इससे छींकें हो जाएंगी, लेकिन जब 10-15 दिन बाद राहत नहीं मिली तो मैंने इन्हें नेट्राम्यूर की एक खुराक दी थी और जिससे इनको काफ़ी आराम मिला दूसरे दिन से ही। तो आप ये कैसे ठीक हुए, इन्हीं की बानी की सुनिए कि इनको किस तरह से परिणाम मिले। यह पेशेंट के ठीक होने के बाद वीडियो है, लेकिन उसकी मैंने कहीं पे भी जो रियलिटी थी उसको ख़त्म नहीं होने दिया, पेशेंट से कुछ नहीं बताया, ताकि पेशेंट किस तरह से इन तरह के शब्दों को बोलता है उसकी एक बानगी आप लोगों के सामने पेश है। धन्यवाद। किंतु इससे पहले इस रूब्रिक पर नज़र डालिए। नोज स्नीजिंग ऑक्यूपेशन एमेलियोरेट, केवल नेट्राम्यूर ही औषधि है। मैं आपसे ना ये पूछ रहा हूँ हिमांशु जी, दिक्कत क्या होती है आपको? सर मेरे को भी लास्ट टाइम जब मैं आपके पास आया था तो मुझे काफ़ी सारी छींकें वगैरह आती थी। हाँ, जोर से बोलिए थोड़ा सा। छींकें वगैरह, नाक से पानी आना, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी। हाँ, उसके बाद जो आप उनको मेडिसिन दिए सेकेंड टाइम बाद, तो इससे काफ़ी मतलब फ़र्क पड़ा मेरे को। पहली दवाई से आराम नहीं पड़ा था? पहले दवाई से नहीं पड़ा था, मतलब हाँ, फ़र्क था बट इतना नहीं था, लेकिन जो भी आपने लास्ट टाइम जो मेरे को मेडिसिन दी है ना, उससे काफ़ी फ़र्क पड़ा है मेरे को। मतलब उसके कितने दिन बाद से, तुरंत बाद से या कुछ दिन? जिस दिन मैं आपके पास ले गया था उसी टाइम मैंने उसी समय से मिल गया। और कितने साल पुरानी थी आपको ये छींके वाली परेशानी? सर काफ़ी साल हो गए इसको। पूरी परेशानी बताइए, क्या परेशानी थी आपकी? सर मेरे एक्चुअली मैं डॉक्टर्स को भेजूंगा इसको, और हो सकता है मैं यूट्यूब में डॉक्टर्स के डालूँ इसको, है ना? कुछ सिम्टम्स देने थे आपके। जी बताइए। सर मेरे को तो वो तो काफ़ी साल गए हैं, बट अभी जो ये सीजन लगी जो बारिश वगैरह जो चल रही है, इस टाइम मौसम चेंज हुआ है, इसमें मतलब ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है मेरे को अभी। हाँ, क्या प्रॉब्लम हो रही थी? यही सर, नाक से पानी आना, छींके काफ़ी आना, इरिटेट हो जाता था मैं, नाक से फिर खुजली होती थी नाक में जाकर। आप काम क्या करते हैं? सर मैं मेडिकल लाइन में ऑर्थोपेडिक में इम्प्लांट्स आता हमारा दिल्ली से। अच्छा, जंक्शन और आपको किसने भेजा था? डॉक्टर ने भेजा रमेश था? गुड़ ने भेजा था आपको। अच्छा, मेरे पास। तो मुझे थोड़ा सा एक चीज़ और पूछना था आपसे कि जो मेन चीज़, एक चीज़ आपने बता रहे थे आप मुझे क्या? हाँ, मतलब अगर मैं फ्री टाइम पे हूँ घर पे, हाँ, तो मेरे को मतलब ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अगर मैं बिजी हूँ तो उस टाइम में मतलब इतनी प्रॉब्लम मेरे को नहीं हो रही। मतलब बिजी है, मतलब अब यदि जब आप ऑपरेशन में हैं, सर्जरी में हो या फिर मैं बिजी होकर बाहर चला गया तो काम वगैरह कुछ कर रहा हूँ, तब आपकी नाक नहीं बहेगी? नहीं नाक तो नहीं, मतलब मेन तो पहले ठीक छींके है। स्टार्ट होता था, छींके आना। तब आपको छींकें नहीं आती? हाँ, फिर छींके नहीं आते, फिर नाक से फिर पानी जब आप बिजी होते हैं तब छींकें नहीं आती, नहीं आती, और जब बिजी नहीं होते तो छींकें आती हैं? छींके आती। असली बात यही। और इसी के बाद तुरंत आपको आराम मिला ना? हाँ, इसके बाद तो काफ़ी